वंदना दमानी, हाउ आर यू ऑल। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी एक यौगिक स्टीम के बारे में। यौगिक स्टीम क्या है, मतलब हमें भाप किस तरह से हम लें ताकि हमें सर्दी, जुकाम, खांसी, जो किसी प्रकार के आपको लंग्स में इंफेक्शन हुआ है, इसके कारण आप सांस नहीं ले पा रहे हैं, सांस लेने में दिक्कत आ रही है, सांस फूल रही है आपकी, या जो कोरोना वायरस चल रहा है उसमें भी, यदि आप जो मैं आज आपको यौगिक स्टीम बता रही हूँ, आपको किस तरह से स्टीम लेनी है, उसमें आपको बहुत फायदा मिलेगा। यदि आपके अंदर थोड़ा सा भी स्टार्टिंग में कफ कोल्ड जैसा लग रहा है, पहले दिन से ही यदि स्टीम लेना स्टार्ट कर देंगे तो वो इन्फेक्शन आपका बढ़ने से रुक जाता है और उसकी रिकवरी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो आप ध्यान से देखिए वीडियो, आपको किस तरह से स्टीम लेनी है। ठीक है, इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए ये भी मैं आपको बता देती हूँ। हमें चाहिए एक स्टीमर, यदि आपके पास स्टीमर नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप एक बड़े बाउल में अच्छे से पानी को बॉईल कर लें, उसमें से धुआं उठने लगे ऐसा बॉईल करें। ठीक है, और थोड़ा सा आपको इस तरह से करें, जैसे मेरे पास तो स्टीमर है तो इसमें ऊपर तक मुंह इस तरह से रखेंगे तो आराम से नाक तक आपके स्टीम जाएगा। ठीक है, और एक आपको क्या चाहिए, एक टॉवल चाहिए और एक नैपकिन चाहिए, और ये विक्स है, ये ऑप्शनल है, आप पानी में विक्स को ऐड कर भी सकते हैं, आपको नहीं करनी है तो कोई बात नहीं है, नहीं कर सकते, ये ऑप्शनल है। यदि आपको विक्स सूट करता है तो आप विक्स पानी में डालें 1 चम्मच, अगर आपको नहीं करता है तो उसको आप स्किप कर सकते हैं। ठीक है, तो अब मैं आपको बताऊंगी आपको किस तरह से स्टीम लेनी है। स्टीम का भी एक प्रॉपर तरीका होता है, ऐसा ही नहीं कि ऊपर हमने किसी भी तरह से स्टीम ले रहे हो, पंखा चल रहा है, खुले हुए बैठे हुए हैं, इस तरह से स्टीम बिल्कुल भी नहीं लेनी है। जो मैं आपको तरीके से बता रही हूँ आप उसी तरह से स्टीम लेंगे तो आपको ये 100% वर्क करेगी और आपके लिए काफी हेल्पफुल होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं किस तरह से लेना है। प्लीज स्विच ऑन द स्टीमर। सबसे पहले हम स्टीमर को ऑन कर लेंगे। ठीक है, अब ये स्टीमर को मैंने ऑन कर दिया है, चालू कर दिया। यदि आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप बाउल में अच्छे से पानी गर्म कर लगा, धुआं उठने लगे ऐसा पानी गर्म करें। अब इसमें धुआं निकलना भी स्टार्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, टॉवल लेंगे और सबसे पहले तो कमरे में फैन वगैरह एसी वगैरह आपका चल रहा है उसको आप ऑफ कर दीजिए। आइए, इस तरह से हमें टॉवल लेनी है। ये देखिए धुआं निकलने लग गया इसमें से। अब हमें क्या करना है, इस तरह से टॉवल को पूरा रैप कर लेना है अच्छे से। ये मैं आपको इनर व्यू दिखा रही हूँ किस तरह से आपको पूरा कवर करना है। बाहर से भी दिखाती हूँ किस तरह से पूरा कवर करना है आपको। बाहर से इस तरह से पूरा आपका व्यू होना चाहिए, पूरा कवर होना चाहिए। ठीक है, अब दिखाती हूँ आपको किस तरह से आपको करना है। ये देखिए, आपको 10 बार मुंह से सांस छोड़नी है और मुंह से ही सांस लेनी है। और सेकंड जो हम इनहेल करेंगे उसमें हमें क्या करना है, नाक से ही सांस लेनी है, नाक से ही सांस छोड़नी है। किस तरह से, इस तरह से भी हमको 10 राउंड करने हैं। 10 बार हमें नाक से ही सांस लेनी है, नाक से ही सांस छोड़नी है। ठीक है, अब तीसरे प्रकार के इनहेल में हमें कैसे करना है, नाक से सांस लेनी है, मुंह से सांस छोड़नी है। देखिए किस तरह से करना है। तो ये हुआ हमारा तीसरे प्रकार का इनहेलेशन। हमें इन तीनों प्रकार से इनहेल करना है। ठीक है, अब जब हम तीनों तरह से ये इनहेल कर लेंगे, हम स्टीम ले लेंगे, उसके बाद 2 मिनट तक अपनी बॉडी को इस तरह से रैप करके रखना अपने मुंह को, क्योंकि जो हमारे अंदर का टेम्परेचर है नॉर्मल हो जाएगा। उसके बाद ही हम इसको टॉवल को हटाएंगे। सिर्फ 1 मिनट या 2 मिनट इस तरह से आपको रैप करके रखें। जब आपको फील होने लगे कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल हो गया, उसके बाद आप धीरे से टॉवल को खोलें। 2 मिनट बाद टॉवल को इस तरह से हटाएं और अपने फेस को नैपकिन से अच्छे से टैप टैप करके पोंछ लें। ठीक है, तो ये हुआ सही तरीका स्टीम का, इसे बोलेंगे यौगिक स्टीम। इसमें मैंने आपको किन 3 तरह के स्टीम बताए।
किस तरह से लेना, हमें इसमें स्टीम के 3 राउंड लेने हैं। पहले राउंड में हमें 10 बार सांस लेना है, दूसरे राउंड में भी 10 बार सांस लेना है, तीसरे राउंड में 10 बार सांस लेना है। पहले राउंड में हमें क्या करना है, मुंह से ही सांस लेना है और मुंह से सांस छोड़ना है, इस तरह से। दूसरे राउंड में भी हमें 10 बार सांस लेना है, उसमें हमें क्या करना है, सिर्फ नाक से सांस लेना और नाक से ही सांस छोड़ना है, इस तरह से। और तीसरे राउंड में हमें नाक से सांस लेना है, मुंह से सांस छोड़ना है, किस तरह से, इस तरह से हमें 10 बार करना है। तो इन तीनों राउंडों में हमें स्टीम लेने का यही तरीका यूज करना है। यदि हम इस तरह से स्टीम लेते हैं तो आपके यदि लंग्स में कोई इंफेक्शन की स्टार्टिंग हुई है, या आपको सर्दी हुई है, जुकाम हुआ, यदि कोई वायरस का किसी प्रकार का इंफेक्शन है, यदि आप इस तरह से स्टीम लेते हैं तो आपका जो प्रॉब्लम है वो आगे नहीं बढ़ेगी, और यदि प्रॉब्लम आपको बढ़ेगी तो आपको जल्दी से रिकवरी आपकी हो जाएगी। ठीक है, तो इस और आप इस तरह से यदि स्टीम लेते हैं तो आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है ये भी हेल्दी रहेगा। आपको अस्थमा की प्रॉब्लम, सर्दी खांसी की कोई प्रॉब्लम हो, या जो कोरोना वायरस चल रहा है यदि इस तरह का कोई इन्फेक्शन है, वो भी उससे आपकी रिकवरी हो जाएगी। लेकिन आपको जैसे ही इन्फेक्शन स्टार्ट हो तभी आपको स्टीम लेना स्टार्ट कर देनी है, उससे इन्फेक्शन आगे नहीं बढ़ेगा आपका। ठीक है, तो इस वीडियो को अच्छे से देखें, और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा और थोड़ा भी आपके लिए हेल्पफुल लगा, इसे लाइक करें और फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज डू सब्सक्राइब माय चैनल। ओके, और आपको वीडियो कैसे लगा ये कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट भी करिए। ठीक है, बाय, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए स्टे हेल्दी।